फीवर तो है, लेकिन गला में बहुत दर्द हो रहा है। मॉनसून आते ही समझो वायरल इन्फेक्शन का तूफान ले आता है। जहां देखो हर किसी को कफ, कोल्ड, फीवर जैसे सिम्टम्स हो रहे हैं। बट वाई पैनिक जब मेरे पास है एक क्विक और इफेक्टिव रेमेडी। मैं यूज करती हूँ बाहोक ऑर्गेनिक का इंग मखीर जिंजर पाउडर। बस थोड़ा सा डालो अपनी हर्बल टी में, ऐड करो सम लेमन ग्रास, हनी और लेमन, बस एक हीलिंग काढ़ा तैयार। ट्राई करो ये रेमेडी और गेट रिलीफ फ्रॉम दीज वायरल इन्फेक्शंस। मम्मा बेटर।